मोहम्मद बिन कासिम सिंध फतह करने के बाद गए तो गए कहाँ कहा जाता है कि सिंध के हुक्मरान राजा डहर को जब उमूई सालार मोहम्मद बिन कासिम के हाथों शिकस्त हो गई तो उनकी दो बेटियां सूर्या और प्रेमल को मोहम्मद बिन कासिम ने राजा डहर की हलाकत के बाद खलीफा वलीद बिन अब्दुल मलिक के पास खिलाफा बगदाद रवाना कर दी मुकम्मल वीडियो देखने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर ज़रूर करें खलीफ़ा वलीद बिन मलिक ने जब बड़ी बेटी सूर्या से खलवत का इरादा किया तो उसने चाल चली और खलीफा से कहा कि मोहम्मद बिन कासिम पहले ही उनके साथ खलवत इख्तियार कर चुका है चुनाचे वो अब खलीफा के शायान शान नहीं रहीं गुस्से में खलीफा को तहक़ीक का होश नहीं रहा और उन्होंने उसी वक्त मोहम्मद बिन कासिम के नाम परवाना जारी किया कि वो जहाँ कहीं भी हैं खुद को कच्ची खाल में सिलवा कर دار-ul-खिलाफा को वापस हों मोहम्मद बिन कासिम ने ऐसा ही किया और दार-ul-खिलाफा के रास्ते में ही दो दिन बाद उनकी मौत हो गई ये कहानी किताब फ़तहनामा सिंधर्फ चच नामा में बयान की गई है रिवायत के मुताबिक उसके बाद राजा डहर की बेटी का एक तवील खिताब है जिसमें वो मोहम्मद बिन कासिम की आदिल हुक्मरानी की गवाही देती हैं मगर उनकी हिलाकत की साजिश रचने को अपने वालिद का बदला करार देती हैं इसी खिताब में वो मोहम्मद बिन कासिम के बारे में भी कहती हैं कि उन्होंने फर्मा में भी अकल से काम लेना चाहिए था और खलीफा को भी कहती हैं कि उसे भी सुनी सुनाई बात पर इतना सख्त हुक्म जारी करने से कबल तहक़ीक कर लेनी चाहिए थी चचनामा के मुताबिक राजा दहर की बेटी ने कहा दाना बादशाह वक्त पर वाजिब है कि वो कुछ भी दोस्त या दुश्मन से सुने उसे अकल की कसौटी पर परखे और दिल के फैसलों से उसका मवाजना करे वो मजीद कहती हैं कि पाक दामनी के अतबार से मोहम्मद बिन कासिम हमारे लिए बाप और भाई जैसा था और हम कनीज़ों पर उसने कोई दस्त दराजी नहीं की लेकिन चूँकि उसने हिंद और सिंध के बादशाह को बर्बाद किया था इसलिए हमने इंतकाम खलीफा के सामने झूठ बोला था उस पर खलीफा ने गजबनाक होकर दोनों बहनों को दीवार में चुन देने का हुक्म दे दिया बनु उमैया के दौर में सिंध फतह करने वाले नौजवान सालार मोहम्मद बिन कासिम और मुग़ल बादशाह जलालुद्दीन मोहम्मद अकबर के दौर की मुबैना कनीज जनार कली की मौत की कहानियों में खुवात को दीवार में चुनवाए जाने की कदरे मुश्तरक है अनारकली के बारे में कहानी ये मंसूब है कि अकबर बादशाह ने उन्हें शहजादा नूरुद्दीन मोहम्मद सलीम से मुआशे की वजह से दीवार में चुनवा कर हलाक करवा दिया था मगर अनारकली के वजूद के बारे में मौरखीन को शुबा है कि उनके बारे में तारीखी सबूत दस्याब नहीं है चुनाचे उनकी मौत की कहानी तो दूर की बात है और मोहम्मद बिन कासिम और राजा डहर की बेटियों की हलाकत से मुतल इस पूरी कहानी पर भी मौरखीन को एतराज़ है तो फिर मोहम्मद बिन कासिम की मौत वाक कैसे हुई और मंदरजा बाला वाके की तारीख़ी हकीकत क्या है उस पर बात करेंगे लेकिन इससे पहले कुछ मोहम्मद बिन कासिम की सिंध में आमद और फतूहत का तस्करा करते हैं और फिर ये देखेंगे कि मोहम्मद बिन कासिम सिंध फतह करने के बाद गए तो गए कहाँ अगर आप कराची से ग्वादर जाना चाहते हैं, तो आप पहले तो आर सी डी हाईवे पर कोई दो घंटे की ड्राइविंग करेंगे जिसके बाद बाई जाने मकरान कोस्टल हाईवे का आगाज होता है जो अपने आप में हैरतों से भरपूर सड़क है यहीं पर थोड़ा आगे जाकर बाई जानेब एक पत्थर की तख्ती पर लिखा है यहाँ फातह सिंध मोहम्मद बिन कासिम के सिपाहियों की खबरें मौजूद हैं नामवर मुसनफ व मोहक सलमान रशीद के मुताबिक ये खबरें मोहम्मद बिन कासिम के साथियों की नहीं है क्योंकि आठवीं सदी में अरब सिंध के चौखंडी कब्रुस्तान जैसे नक्शो नगार से मजीन क़बरें नहीं बनाया करते थे मोहम्मद बिन कासिम उमूई दौर हुकूमत के वो सालार थे जिन्होंने 712 सौ बारह सन ईस्वी में सिंध पर हमला किया और यहाँ के राजा दहर को शिकस्त दी कुछ लोगों के नज़दीक मोहम्मद बिन कासिम के आने से जनूबी एशिया में इस्लामी दौर का आगाज हुआ सिंध फतेह हुआ और यूं वाकियात का एक लंबा सिलसिला शुरू हुआ जो बिल आखिर पाकिस्तान के क्याम पर मंतज हुआ मगर मुख्तलिफ तारीखी हवालों के मुताबिक पैगम्बर इस्लाम की आमद से कबल भी अरब ताजर बर सगीर में रिहाइश पजीर थे और कुछ के नज़दीक यहाँ की मकामी ख़वातीन से शादियाँ तक कर रहे थे नामा में कहा गया है कि मोहम्मद बिन कासिम की हलाकत राजा डहर की दो बेटियों की साजिश की वजह से हुई मगर इस हवाले से डॉक्टर नबी बख्श खान बलोच का दावा है कि यह कहानी मन और अफसानवी है सिंध के मरूफ महक्क और दानश्वर डॉक्टर नबी बख्श खान एन ए बलोच ने चच नामा की सेहत और उसमें मौजूद तारीख़ी हवालों के बारे में जरा की है डॉक्टर एन ए बलोच का चच नामा पर तहरीर किया गया मुकदमा भी अपने आप में एक पूरी किताब है जिसमें उन्होंने मोहम्मद बिन कासम की हलाकत और फिर राजा डहर की बेटियों के बगदाद की किसी दीवार में चुन दिए जाने की कहानी को कहानी ही करार दिया है सबसे पहले तो इस कहानी के मुताबिक खलीफा ने मोहम्मद बिन कासिम को दारुल खिलाफा बगदाद बुलवाया हालांकि उस जमाने में बगदाद का वजूद नहीं था बल्कि दारुल खिलाफा दमिश्क था इसके बाद इसमें लिखा गया है कि मोहम्मद बिन कासिम की मौत खलीफा वलीद बिन अब्दुल मलिक के हुक्म पर हुई ताहम बिला जरिय और दीगर मौर्न के मुताबिक ये वाक़ा खलीफा सुलेमिक बिला ज़री के मुताबिक वलीद बिन की मौत के बाद बिन हुए और उन्होंने साले बिन रहमान को इराक का वाली और यजीद बिन अबी कब्शा को सिंध का अमलदार मुकर किया यजीद ने मोहम्मद बिन कासिम को गिरफ्तार करके साले के पास इराक भेज दिया जहाँ उन्हें हजाज बिन यूसफ के सबका इंतजामी हेडक्वार्टर के वस्त के एक उकूबद खाने में कैद करके इजार सानिया की गई और वो हलाक हो गए इसी बयान की तस्दीक तारीख अबन खुलदूम से भी होती है चुनाचे मोहम्मद बिन कासिम की मौजूली और हलाकत से उस दौर में होने वाली सियासी साजिशें और आपसी दुश्मनियाँ भरपूर अंदाज में आया हो जाती हैं